ये पंछी अपना घोंसला तालाब के आसपास ही बनाता है। सारस पंछी मुख्यतः जोड़ों में ही रहना पसंद करते हैं और यह जोड़ा पूरी जिंदगी एक दूसरे के साथ ही बिताते हैं। यदि किसी वजह से उनके एक साथी की मौत हो जाती है तो दूसरा सारस भी खाना पीना बंद कर देता है और मौत को गले लगा लेता है। खड़े होने पर इस पंछी की लंबाई कुल 6 फीट तक हो जाती है। अधिकतर सारस पंछी शाकाहारी होते हैं जो कि कंदमूल, बीज और अनाज खाते हैं। आमतौर पर बारिश के मौसम में सारस प्रजनन करता है और प्रजनन की शुरुआत नाच से करते हैं। नर सारस प्रजनन काल के दौरान आसमान की ओर देखकर एक लंबी और मधुर आवाज निकालता है। इसके जवाब में मादा सारस 2 बार ऐसी ही आवाज निकालती है। सारस